बसमिल्लाम हो शाफ़ी हर किस्म की एलर्जी का घरेलू हर्बल इलाज सवाल है कि नई या पुरानी एलर्जी या छपाकी का कोई हर्बल नुस्खा बताएं क्योंकि एलोपैथी दवाइयाँ खा खा के वक्ती तौर पर तो फ़ायदा होता है ये मरदा ब जाता है लेकिन जब चांद खुराकों का बीच में नागा करें तो पहले से और शिद्दत के साथ ये उठता है और बहुत तकलीफ से साबित होता है और फिर यह भी है कि एंटी एलर्जिक जो भी एलोपैथी की उनके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा है सो जवाबन अर्ज है कि इसके हम बहुत से नुस्खे यहाँ बयान करने लगे हैं और जो भी क्योंकि जब बहुत सारे नुस्खे हों तो इंसान को फ़ैसला करना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा इस्तेमाल किया जाए ये सभी नुस्खे अल्लाह के फजल से दर्जा मुजरब और पाई के हैं और अल्लाह के फजल के साथ देरपा असर रखते हैं जड़ से मरज को काटते हैं उनको तो इस्तेमाल करें इन एलर्जी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी पहला नुस्खा है उनाब अठारह दाने उनाब अठारह दाने रात को पानी में भिगो कर रखें सुबह ग्राइंडर या ब्लेंडर में रगड़ कर अगर मिजाज गर्म हो तो बग़ैर गरम किए पीए लें गर्म नहीं करना अगर गर्म मिजाज हो अगर सर्द हो तो नीम गर्म करके पिए इक्कीस रोज तक ज़्यादा दिन भी इस्तेमाल कर सकते हैं या इकट्ठा ही अठारह जरब इक्कीस के हिसाब से उतने दाने ले लें और इकट्ठे उनको रगड़ के पीस के रख लें ग्राइंडर की मदद से या जहाँ से ख़रीदे पंसार के दुकानों पे भी ग्राइंडर होते हैं उन्होंने रखे होते हैं वहाँ से इकट्ठा ही पिसवा लें उसको फिर आसानी हो जाएगी और इसी हिसाब से उसी अंदाजे के मुताबिक रोज़ाना रात को भिगो के रखें और सुबह इसको जिस तरह हमने बयान किया है पी लें अगर इस मखम से मैं तैयार खुद तैयार करने के मखमस में ना पा सकें तो ये कदरे महंगा पड़ेगा शरबत उन्ना बना, बना बनाया अजमल करशी आफ्ताब करी या हमदर्द या अजमल किसी का ले लें तो वो इस्तेमाल करें ये चालीस एम एल एक सौ बीस एम एल अरक कासनी में मिलाकर पिएँ या वैसे अरक कासनी भी बाज़ार से मिल जाता है या फिर इमली या आलू बुखारा खुश तीस ग्राम रात को भिगो कर रखें और सुबह पानी निसार कर अगर गर्मियों का मौसम हो तो इसको सर्दी पी लें और अगर सर्दियों का मौसम हो तो थोड़ा सा नीम गर्म कर लें तो इस तरह करके इक्कीस रोज तक इस्तेमाल कर, कर लें या फिर अजवैन खुरासानी इसको हाई उसेमस भी कहा जाता है ये दो ग्रेन ज़्यादा बिल्कुल ना लें क्योंकि ये नशावर चीज़ होती है अजवैन देसी किजवैन नहीं होती ये मुख्तलफ़ चीज़ है और असर करती है पायदार असर रखती है लेकिन इसको ज़्यादा मकदार में दो ग्रेन से ज़्यादा बिल्कुल नहीं लेना दो रत्ती या दो ग्रेन पानी के साथ ले लें चूँकि ये नशावर चीज़ है कदर ज़हरीली भी है ज़्यादा लेना ख़तरनाक है या फिर कचूर इसको फारसी में जुराबाद कहते हैं एक जड़ी बूटी है एक था दो ग्राम सुबह शाम पानी के साथ इस्तेमाल करें नए व पुराने छिपाकी व एलर्जी को जड़ से उखाड़ देती है मुस्तकिल पैदा हो जाता है अगर साथ पुराने कब्ज़ भी हो एलर्जी और साथ कब्ज़ भी हो तो अतरीफल जमानी या अतरीफल कशनीजी या अतरीफल फल डेढ़ चम्मच रशबे जरूर तीन माह तक इस्तेमाल करें, फ़ायदा जल्दी हो जाएगा लेकिन तीन माह तक इस्तेमाल करें ताकि दोबारा ये तकलीफ़ ना हो या फिर माजून उशबा या माजून चौपचीनी डेढ़ चम्मच ले लें और अरकासनी कासनी एक सौ बीस एम एल के साथ इस्तेमाल करें या मकामी तौर पर लगाने के लिए फैमिली मेडिसन जिसका नुस्खा ये है काफूर सात अजवैन सात पुदीना काफूर सात अजवैन सात पुदीना हम वजन ले लें और इनको एक शीशी में मिला कर रखें ढकना टाइट रखें क्योंकि यह दवाई उड़ जाती है हवा में बुखारात बन के तो तेल सरसों या वैजलिन बीस गुना में मस दस एम एल दवाई हो फैमिली मेडिसन दस एम एल हो दस मिलीलीटर तो सौ एम एल सरसों के तेल या वैजिलीन में मिलाकर कर जिसम पर मलें इससे बहुत फ़ायदा होता है और यही फैमिली मेडिसिन जो दवाई है खाने के लिए भी इस्तेमाल करें ठंडी दवाई है खून के जोश को बिठाती है दो तथा पाँच कतरे एक बताशे या चीनी में मिलाकर या एक ऊंट पानी में मिलाकर पीने के लिए इस्तेमाल करें अगर सर्दियों का मौसम हो तो यही चंद कतरे फैमिली मेडिसिन के इलेक्ट्रिक कैटल में पानी में डालकर बाप लें पसीना खुल कर आने दें इससे भी बहुत फ़ायदा होगा और अगर फैमिली मेडिसिन पानी में ना डाल सकें खाली पानी की पाप लें तो उससे भी बहुत फ़ायदा होता है हफ्ते में तीन बार